अगर आपको भी मेरी तरह लंबे नेल्स रखने से प्रॉब्लम होती है लेकिन अच्छे भी लगते हैं तो भाई आप मीशो से ये फेक नेल्स मंगवा लो। और इन नेल्स में नाखून लगाने से लेके निकालने तक के सारे टूल्स मिल जाते हैं। फर्स्ट वाला देखो कितना अच्छा लग रहा है, छोटे साइज के नेल्स हैं। इसमें दिया हुआ है फाइलर, स्टिक, अल्कोहल पैड, स्टिकर, सारी चीजें मिल जाएंगी। और देन ये वाला तो मेरा पर्सनल फेवरेट है, बहुत प्यारा लग रहा था, एकदम गॉर्जियस लग रहा था। ये देखो मरून कलर का है, बहुत ज्यादा ही अच्छा लग रहा है। फिर मैंने ये मोती डिजाइन वाला पहना है जो कि 3D डिजाइन में काफी ज्यादा अच्छा लग रहा है। वेडिंग के लिए तो एकदम परफेक्ट है। और इन वाले का नेल्स का शेप ना थोड़ा सा स्क्वायर में काफी ज्यादा अच्छा लग रहा है, बहुत अच्छा कलर भी है। फिर मैंने ये वाला मंगवाया है जो कि थोड़ा सा ब्राउन कलर में। और फेक नेल्स की सबसे अच्छी बात ये लगती है कि आपके रियल नेल्स भी डैमेज नहीं होते और आपका कम बजट में ही काम हो जाता है। लिंक्स के लिए मेरा कम्युनिटी पोस्ट चेक कर लेना। बाय।